पहले मुझे भी ये देखकर यकीन नहीं हुआ कि इतने ऊंचे पिरामिड के ऊपर एक कुत्ता कैसे चढ़ गया। मजाक से हटके ये वीडियो बिल्कुल रियल है। एक कुत्ता सच में पिरामिड के ऊपर चढ़ गया। जिनको नहीं पता मैं उनको बता दूं, पिरामिड के आसपास घूमना तो अलाउड है, लेकिन अगर किसी मनचले का मन भी करे तब भी वो पिरामिड के ऊपर नहीं चढ़ सकता, क्योंकि ऐसा करना इलीगल है। लेकिन इतनी सिक्योरिटी होने के बाद भी ये कुत्ता कैसे चढ़ गया बताता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर ये डॉग आपको क्यूट लगा तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जिसको ये डॉग क्यूट लगा। ये डॉग चुपके से रात के अंधेरे में ऊपर चढ़ गया। और गुड न्यूज ये है, ये ऊपर चढ़कर मैं तो पापा हूँ बोलकर नीचे भी आ गया। और एक बात, इसने ऊपर चढ़कर पिरामिड पे टॉयलेट भी कर दिया। कमेंट्स में इस डॉग के लिए ओपी शेरू लिख दो।